वालेकुम दोस्तों। आज इनफिनिक्स स्मार्ट 5 का चार्जिंग जैक तब्दील कैसे करते हैं। पहले आपको चेक करवा दो चार्ज कर रहा है या नहीं कर रहा। देखिए चार्ज नहीं कर रहा, मोबाइल ऑफ है। जब चार्जिंग करेगा इसकी ये वाली लाइट ब्लिंक करेगी, चल पड़ेगा। चलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बढ़ते हैं आगे वीडियो की तरफ। मैंने खोला हुआ है, आपने प्यार से इसको खोलना है। ये लटीना है, इसकी लटीना वाली तार इसको ऐसे उतार लेना है और इसके बाद ये ब्राइट के टांगे मैंने टांगे उतार लिए हैं और आपने इस तरह इसको ऐसे स्टिक को उठाना है और इस तरह बाहर इसको निकालना है। आराम से निकालना है, ये टूट भी सकती है। देखिए नीचे टेप लगी हुई है, टेप की वजह से टूट भी सकती है। बढ़ते हैं आगे वीडियो की तरफ। तो आपने करना क्या है, सबसे पहले आपने इस तरह लेनी है और 2 LCD आपके पास फारग होंगे है तो ठीक है, वरना आपके पास स्टैंड होगा तो उसके ऊपर आपने इसको रख लेना है। कुछ समझ नहीं आया। तो इसके ऊपर इस तरह आपने रख लेना है, ये देखें, ताकि नीचे से इसके डिजाइनर या IC टूट ना सके। तो आपने सबसे पहले इसके ऊपर थोड़ी सी वजनी चीज़ रख लेनी है ताकि ये जैक उतारे ये हिल ना सके। ये देखें इस तरह रख लो और आपने हीट गन लेनी है थोड़ी थोड़ी, फिर आपने IC स्पेस लगानी है, ये वाली IC स्पेस थोड़ी थोड़ी इस तरह लगा के। तो आपने थोड़ी थोड़ी हीट देंगे इसको चारों तरफ, थोड़ी थोड़ी, ज़्यादा देंगे नीचे से वायर टूट सकते हैं। थोड़ी थोड़ी देखिए जैक को लॉक कर दिया है। तो अब इसको क्या करना है, अब इसको रिसोल्व कर लेंगे थोड़ा थोड़ा ताकि जैक जो सा नया लगाएंगे वो अच्छी तरह बैठ सके। ये देखिए इस तरह कर लेना ताकि पॉइंट साफ हो जाए। देखिए ले रहे हैं आपको, इस तरह साफ पॉइंट हो जाएंगे। तो आप जग लगा, तो आपको करना क्या है, आपने जैक को ऐसे लेना है, जैक को पकड़ना है और इसको नीचे से थोड़ा थोड़ा रिसोल्ड कर लेना है जैक को। देखिए जैसे मैंने इसको रिसोल्ड किया हुआ है। तो अब हम इसको लगाते हैं, इस वक्त जैसे हमने उतारा था वैसे ही हमें लगाना है। थोड़ी थोड़ी हीट दें ताकि नीचे से वायर ना टूट सके। ये देखें जैक खुद का खुद नीचे बैठ गया। थोड़ी थोड़ी हीट दें, अगर ज़्यादा दे तो नीचे से वायर टूट सकते हैं। जैक खुद बैठ गया नीचे। अब इसको हम रिसोल्व करते हैं ताकि पता हो जाए और कुछ शिकायत ना आए। अब आपने इस तरह पकड़ना है, तो फिर हमने इस तरह इसको रिसोल्व करना है। थोड़ी सी IC स्पेस लगा के इसको अच्छी तरह साफ कर लेना है। अच्छी तरह साफ हो गया तो इसको चेक करके तो फिर हम इसको बोर्ड पर लगाते हैं, चेक करते हैं हमारा काम हुआ है या नहीं हुआ। ऐसे लगाई और चार्ज लिया मैंने, इसको इस तरह तरीके से लगाया। ये देखिए लाइट जल गई है, ये देखिए चार्ज कर रहा है। देखिए इसकी ब्राइटनेस कम है मेरा ख्याल। ये देखिए चालू करना लग रहा है, इसका मतलब हमारा काम सक्सेसफुल हुआ। तो मिलते हैं आगे के वीडियो में।